हेलो एवरीवन, की हाल चाल। माय नेम इज़ तरुण। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी। जैसे कि आप सभी को पता है कि मेरे पास है ओल्ड बुलेट जो कि है 1990 मॉडल। मैंने उसकी साउंड के ऊपर वीडियो बनाई है। मैंने उसकी साउंड पूरी रो रखी है वीडियो में। आई होप कि आप सभी को पसंद आएगी। अगर वीडियो आपको पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल, बिकॉज हमारे 2000 सब्सक्राइबर्स पूरे होने वाले हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब एंड आई होप कि आपको बुलेट की साउंड पसंद आएगी। एंड आप कमेंट कर कर बता सकते हैं कि आपको साउंड कैसी लगी बुलेट की। एंड अगर आपको BS6 की साउंड के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट डाउन कर कर बता सकते हैं। मैं एक वीडियो बना दूंगा BS6 की साउंड के ऊपर। जब तक आप एंजॉय करें ये वीडियो। जो मैं अभी बुलेट की साउंड की क्लिप डालूंगा, प्लीज़ उसे पूरा देखना, स्किप मत करना। गो। आई होप आपको बुलेट की रो साउंड अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।